हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक न्यू टॉपिक के बारे में कि अगर मदर बीमार है या हम बीमार हैं तो हम और बच्चे को ब्रेस्ट फीड करवा रहे हैं तो हम सोचते हैं कि हमारे साथ दिमाग में सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि हम ब्रेस्ट फीड करवाएं ना करवाएं। अगर ब्रेस्ट फीड करवा रहे हैं तो हम मेडिसिन लें या ना लें। कोई भी इलनेस हो जाती है, अगर हमें इलनेस कैसे, कोई बुखार हो गया, खांसी जुकाम हो गई है या कोई और भी इलनेस है जिसमें मेडिसिन खानी है, तो सबसे पहले इन क्वेश्चन हमारे माइंड में आते ही आते हैं। तो आज मैं इन सब की क्वेश्चंस का आंसर देने वाली हूँ कि हमें ब्रेस्ट फीड करवानी है या नहीं करवानी, और अगर करवा रहे हैं तो कैसे करवाएं। सबसे पहले आंसर यही है कि हमें ब्रेस्ट फीड कंटिन्यू रखनी चाहिए अपने बच्चे के लिए, क्योंकि ब्रेस्ट फीड बहुत इंपॉर्टेंट है। बट कुछ तरीके हैं कैसे करवानी है, मैं बता रही हूँ। अगर हमें खांसी जुकाम में छोटी मोटी इलनेस है तो सबसे पहले कोशिश करें कि घर के बने नुस्खे लें, जैसे स्टीम ले ली, अदरक शहद ले लिया, तुलसी से बनी चाय ले ली, अदरक ले लिया, कुछ भी ऐसे करें ताकि वो यहीं रुक जाए और आपको मेडिसिन ना लेनी पड़े। अगर बुखार हो गया है, कोई बड़ी इलनेस हो गई है और डॉक्टर के पास जाकर मेडिसिन स्टार्ट हो गई है, तो उसका तरीका ये है कि डॉक्टर को पहले ही बता दो कि आप ब्रेस्ट फीड करवा रहे हैं, ताकि डॉक्टर उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिसिन दे, तो ताकि बच्चे पे कम असर हो दवाइयों का। और दूसरा, और डॉक्टर आपको साथ ही ये भी बता देगा कि आपको इन दवाइयों के साथ, अगर वो दवाई दे रहा है तो इनके साथ ब्रेस्ट फीड करवाना है या नहीं करवाना, या फिर आप वो आपको इस तरीके से हैंडल करेगा कि कम असर वाली बच्चे पे वो दवाइयाँ देगा, और दूसरा आपको बता देगा कि हाँ आपको करवानी है नहीं करवानी है, ठीक है। और कोशिश करें होम्योपैथिक या आयुर्वेदिक दवाइयाँ लेने की कोशिश करें, ताकि उनका असर बिल्कुल ही नहीं होता बच्चे के ऊपर, ठीक है। और जो हमारे घर में दवाइयाँ पड़ी होती हैं, तो ये नहीं कि उनको ली और उठा के खा ली, ऐसा बिल्कुल ना करें। बिकॉज हम बच्चे को ब्रेस्ट फीड करवा रहे हैं और वो दवाइयाँ एक नॉर्मल की हैं, और बच्चे उसका अगर हम खा रहे हैं तो उसका असर पक्का ही बच्चों पे होता है। तो जब भी ब्रेस्ट फीड करवाएं, दवाई लें तो प्लीज़ डॉक्टर से कांटेक्ट करके लें, ऐसे ही कुछ भी मत लें। और अगर आपने बाई चांस खा लिया या खा रहे हैं तो 1 घंटे का डिफरेंस दे बच्चे को ब्रेस्ट फीड करवाने में, ताकि उसका असर आपकी बॉडी में कम हो जाए और वो बच्चे में दूध के थ्रू कम जाए। ताकि आप इन सब बातों का ध्यान रखें। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।